बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी नाजरीन, आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार चिकन नगेट्स। चिकन नगेट्स बनाने के लिए मैंने 2 ब्रेड के स्लाइस लिए हैं और आधा किलो हमने कीमा लिया है चिकन का। और हमने नमक, मिर्च, लहसुन, अदरक का पाउडर, काली मिर्च, चिकन कीमा और 2 से 3 अदद पीस डबल रोटी के लिए हैं। सारे मसाला जात हम कीमे में अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और साथ इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा विनीगर। ये जो सफ़ेद सिरका होता है ये हमने इस्तेमाल किया है, इससे बहुत ही और ज़्यादा मज़ेदार हमारे नगेट्स हो जाएंगे। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ब्रेड भी हम इसमें शामिल कर लेंगे और अच्छी तरह हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद ये शक्ल होगी कीमे की। 1 से 2 अदद अंडे हम अच्छी तरह फेंट लेंगे और ये जो ब्रेड हमने चूरा करके रखी हुई है और चिकन के हम नगेट्स बना लेंगे। फिर अंडे में डिप करेंगे, ऊपर से ब्रेड का जो हमने चूरा बनाया था वो लगाएंगे। लगा के फिर हम इनको फ्राई कर लेंगे। ब्रेड का चूरा अगर हम फ्राई करके लगाते हैं तो तब भी अच्छा है, अगर उनको फ्राई ना भी किया जाए तो तब भी ठीक है, क्योंकि दोनों सूरतों में बहुत ही मज़ेदार बनते हैं ये नगेट्स। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो आप एक प्यारा सा कमेंट कर सकते हैं। माशाल्लाह, ये देखें हमारे नगेट्स फ्राई हो चुके हैं। और नगेट्स फ्राई करते वक्त हम आग की स्पीड स्लो रखेंगे ताकि अंदर तक अच्छी तरह पक जाएं। ये नगेट्स बहुत ही जल्दी तैयार हो जाते हैं और इसे छोटे बड़े बच्चे बुज़ुर्ग सभी इसे पसंद करते हैं और बड़े ज़ौक़ शौक़ से ये खाए जाते हैं। जी नाजरीन, हमारे चिकन नगेट्स तैयार हो चुके हैं। अगर आपको अच्छे लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफ़िज़।